हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। आप सबका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल मिस्टर जुगाड़ू इंजीनियर पे। तो फ्रेंड्स, क्या आप भी चाहते हैं अपने घर के लिए एक छोटा सा न्यू टेबल टेप फाउंटेन बनाना, वो भी एकदम सस्ते में। तो फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। तो चलिए आज मैं आपको सिखाऊंगा कैसे आप एक सस्ता सा न्यू टेबल टेप फाउंटेन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा क्योंकि इस बार वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं।
1 hour later.